સુરત દિલ્હી મોડા વચ્ચે બુલેટ ટ્રેન બે હજાર સત્તાવીસમાં શરૂ થશે રેલવે મંત્રી અશ્વિની વૈશ્વમે કરી બુલેટ ટ્રેન પ્રોજેક્ટની મુલાકાત અમદાવાદ મુંબઈ હાઈસ્પીડ રેલ પ્રોજેક્ટ અંતર્ગત સુરતના અંતરોળી ખાતે બુલેટ ટ્રેન સ્ટેશન ઝડપથી આકાર લઈ રહ્યું છે સ્ટેશનનું સ્ટ્રક્ચર કામ પૂર્ણ થયું છે અને તેને આરામદાયક બનાવવા માટે સ્કાયલાઇટ્સ દ્વારા કુદરતી પ્રકાશ અને હવાની વ્યવસ્થા કરવામાં આવી છે અનેક લિફ્ટ અને એસ્કેલેટર્સ મુસાફરોની સુવિધા માટે સ્થાપિત કરાઈ છે સ્ટેશન મલ્ટી મોડલ કનેક્ટ તેવી વિતીનું કેન્દ્ર બનશે તે પ્રસ્તાવિત મેટ્રો સ્ટેશન બસો મીટર બીઆરટીએસ બસ સ્ટોપ ત્રણસો ત્રીસ મીટર સુરત સિટી બસ સ્ટેન્ડ દસ કિલોમીટર ચલથાણ રેલવે સ્ટેશન પાંચ કિલોમીટર સુરત રેલવે સ્ટેશન અગિયાર કિલોમીટર અને નેશનલ હાઇવે નંબર અડતાલીસ પાંચ કિલોમીટર સાથે જોડાશે આ માટે સુરત મ્યુનિસિપલ કોર્પોરેશન અને સુરત અર્બન ડેવલપમેન્ટ ઓથોરિટી સાથે મળીને યોજના તૈયાર કરવામાં આવી છે સ્ટેશનની વિશેષતાઓ કુલ ઊંચાઈ છવ્વીસ ત્રણ મીટર બાંધકામ વિસ્તાર અઠ્ઠાવન

वो है सूरत से बिलीम सूरत से बिलीमोरा का आज स्टेशन का और ट्रैक लेइंग काम का, का सब देखा मैंने बहुत अच्छी प्रोग्रेस है और विशेषकर जो ट्रैक का जो काम है उसमें कई नई टेक्नोलॉजीज़ लेके आए गई ये सब नई टेक्नोलॉजीज़ बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट के लिए यूनिक होती है और इसका लाभ देश में बाकी कई प्रोजेक्ट्स में इसको मिलेगा हमको साथ ही साथ जब आप स्टेशन देखोगे इसका स्टेशन की भी बड़ी खासियत है ये सूरत स्टेशन है यहाँ पर सारी गाड़ियाँ रुकेंगी बड़ा स्टेशन तो इसमें जो साइड में दो ट्रैक्स हैं और बीच में दो ट्रैक्स हैं और दो प्लेटफॉर्म्स हैं एक मुंबई की डायरेक्शन एक अहमदाबाद की डायरेक्शन कॉन्कोर्स बहुत बड़ा बीच में बना है जिसमें कोई भी पैसेंजर्स आके वहाँ पर आराम से रुकेंगे और उसके बाद में जब ट्रेन आने वाली होगी तभी प्लेटफॉर्म पर आएंगे इस तरह की व्यवस्था है सर बताया जा रहा है कि हाई स्पीड रेल का आप तीन सौ बीस किलोमीटर और इसमें जापानीज टेक्नोलॉजी के कई सारे इक्विपमेंट्स उपयोग किए गए हैं क्या उनकी खासियत आपने जो निरीक्षण क्या क्या आपको जाना टर्नआउट का मतलब होता है जहाँ पे दो पटरियाँ मिलती हैं या दो पटरियाँ अलग होती हैं उसको टर्नआउट बोलते हैं टेक्निकल भाषा में तो टर्नआउट हाई स्पीड रेल के जो टर्नआउट्स होते हैं वो बहुत ही स्पेशल डिज़ाइन होती है क्योंकि गाड़ी को बहुत बड़ी मतलब 320, 330, 340 सौ तीस की स्पीड पर जब गाड़ी चल रही होती है और दो पटरियाँ जुड़ रही है तो उसकी टेक्नोलॉजी में कहीं पर भी बिल्कुल भी गैप नहीं होना चाहिए ये ध्यान रखने की बात होती है तो कई तरह की नई चीज़ें देखी कई रेजिन लगे हैं ये जो स्लीपर है स्लीपर एकदम कॉम्पोजिट नए टाइप के मटेरियल के बने हुए हैं टर्नआउट का मूवमेंट होगा वो इन रोलर्स इन रोलर बियरिंग्स पर टर्नआउट का मूवमेंट होगा तो कई तरह की नई चीजें इसमें देखने को मिली आज। सर क्या लग रहा है कि तो कब तक, तक इसका काम दो हजार सत्ताईस में सूरत से बिलीमोरा का पहला सेक्शन खुलेगा धन्यवाद सर आपने विजिट